Can everybody see my screen now? Yes, sir, please start. Okay, The screen sure. is not to So, share. screen is not visible, Rahul. Screen हाँ एक पीपीटी खोला है मैंने तो इज इट स्टिल योर स्क्रीन इज नॉट विजिबल नो नो सर जस्ट यार स्क्रीन इज नॉट स्टिल क्लिक ऑन द शेयर बटन क्लिक ऑन दैट शेयर बटन ओके जस्ट क्लिक दैट एंड ग्रांट द एक्सेस एंड क्लिक ऑन द स्क्रीन विच इज विजिबल टू यू एंड देन शेयर प्रेजेंटर बनाओ पर से सुन लीजिए प्रेजेंटर बनाए प्रेजेंटर बनाओ मींस प्रेजेंटर इज ऑलरेडी प्रेजेंट ऑप्शन नहीं आया हाँ इज ऑलरेडी प्रेजेंट योर स्क्रीन इज स्टिल नॉट विजिबल राहुल सर ग्रांट एक्सेस इन Yeah, I think please please share the entire screen. So, क्लिक okay, ऑन द एंटायर स्क्रीन Sony sir, if it is possible, then at your end, try to make him presenter. प्रेजेंटर बनाओ Again, तो नहीं चाहिए I have already sent. I'm not able to share this screen, but he is already as a already presenter. clicking. I'm already clicking open system preference, and I'm. No, at the bottom, Rahul sir, there are three options: mute, start video, Yes, I. share. Yes, I clicked on share, and there Yes. is one other allow WebEx to share your content. Open systems share screen. So, मैंने उसको भी allow कर दिया है यहाँ पे. Privacy के अंदर भी so I don't know why it is not still Your entire अभी थोड़ी screen देर ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा नहीं एक्चुअली जैसे मैं क्लिक करता हूँ ओपन सिस्टम प्रेफरेंस ऐसा आ रहा है और जैसे ही मैंने प्रेफरेंसेस में क्लिक किया एक मिनट मैं लीव मीटिंग करके दूसरी बार ट्राई करता हूँ कनेक्ट करने के लिए ओके ओके श्योर Students, please stay connected, right? We'll start the session. Yeah, right now the shares button is not clickable. Can you make it enable now? Can you make me presenter? Yes, it's me. Now you are a presenter. Now it should be accessible. Yes, yes, yes. Now it is visible. Yes, yes, yes visible. Visible. The screen is now visible. Just share okay. your PPTs. Okay, done. Done. Yes, screen is visible. Okay, so let's begin now. So I will tell about what are the innovation things we can do the digital with the help of digital marketing. Hum kaise digital marketing ko use karke. There are number of innovative ways from where you can earn. And the good thing for the student is that the demand of digital marketing in overseas countries like USA, Canada, and UK, the demand is really high. So the, for the students who wants to go abroad and want to build a career abroad, उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि यहाँ पे सोशल मीडिया मार्केटिंग है इवन गूगल एड्स ईमेल मार्केटिंग एफिलिएट मार्केटिंग यूट्यूब एड्स सॉरी टू इंटरप्ट यू राहुल सर जस्ट मेक एज अ दिस स्लाइड शो व्यू ओके स्लाइड शो बटन इज देयर आई थिंक यस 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 स्टार्ट फ्रॉम बिगिनिंग यस गुड गुड ओके नाउ इज इट ओके नाउ यू कैन यू मे स्टार्ट Yes, so there are multiple of ways from where you can you know use your innovative ideas and can learn this course and isme kya hai because of digital marketing it is widely used across
the globe, because of the requirement in today's time, every company wants to make their presence online, right? Because after COVID time, it is very important for every small companies to make presence online, and that is the advantage you can use, or and you can make you can make actually money using various options of digital marketing, such as SEO, Google Ads, email marketing, affiliate marketing, social media marketing, YouTube advertising. And in this 1 hour lecture, we'll talk about all these points ke kaise hum isko use karke actual mein paise kama sakte hain. This is one wheel. You can see 1 minute ke andar online itni cheeze ho rahi hai. Around 4.5 million users are watching videos, and social media, Instagram ke upar scrolling ho raha hai. Lot of people are on various social platforms like WhatsApp, Snapchat, Netflix. 3.8 million search queries per minute on Google. So यहाँ पे बहुत सारी audience available है, और आपको सिर्फ ये सीखना है कि how you can utilize this audience to the right audience advertisement. आपको किस तरीके से उसी advertiser को ad दिखानी है जो आपका potential customer है. अगर आपने ये चीज सीख ली तो आप दुनिया में किसी भी कोने में बैठ के अपने तरीके से पैसे कमा सकते हैं. ठीक है, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि अगर आपको गूगल पे यू नो डू एसईओ करना है तो उसमें भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है, सच एज किस तरीके से आप कर सकते हैं गूगल के अंदर एसईओ. जैसे कि मैं एक नॉर्मल एग्जांपल दिखा रहा हूँ. बाय लैपटॉप ऑनलाइन, इफ समवन इज सर्चिंग विद दिस कीवर्ड, so you can see there are number of companies are actually spending lot of money for showing their laptops on the first page, and even the Dell company is also paying to Google to show their ads on the first page. This is the search ads, and these are the shopping ads. You can see there are number of companies are wants to sell their laptop here. So yahan pe aapko ye cheez seekhni hai ki kis tarike se hum Google ads mein ads ko run karke apni products ko गूगल के फर्स्ट पेज पे दिखा के पैसे कमा सकते हैं. यहाँ पे अगर कोई कंपनी यहाँ पे थर्ड पेज पे है और अगर वो फ्री में भी लैपटॉप दे रही है तो नो वन नोज अबाउट इट. ठीक है, सो बीइंग ऑन सेकंड और थर्ड पेज मींस नो बिजनेस. ठीक है, सो इफ यू लर्न दिस एसईओ, अगर आप इसको सीख लेते हो तो आपके लिए एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी रहेगा, बिकॉज लॉट ऑफ कंपनीज आर डाइंग टू stay keep their website on first pages. Mere paas bahut aise clients hai jo actually they are paying hard money to keep their website on third top 3 pages of listing here, top 5 ranking ke liye ya fir Google Ads chala ke. There are also a display ads. This is one kind of ads I have shown you. जैसे कि ये एक मैंने अभी आपको जो बताया है वो शॉपिंग एड्स है, और दूसरा सर्च एड्स बताया अभी आपको. मैं डिस्प्ले एड्स दिखा रहा हूँ. दिस इज द ऑल्सो फॉर्म ऑफ एडवर्टाइजिंग. यू कैन सी दिस आर द एड्स ऑन माय वेबसाइट. यू कैन सी दिस इज द ऑनलाइन लीगल इंडिया, एक आप वेबसाइट देख रहे हो, यहाँ पे एक और एड्स देख रहे हो. तो इफ यू आर जिन जिन स्टूडेंट्स को राइटिंग में इंटरेस्ट है, जिनका राइटिंग अच्छा है, वो एक खुद से ब्लॉग बना सकते हैं. ये मेरा ब्लॉग है, मैं 2014 से इसको मेंटेन कर रहा हूँ. इट इज समथिंग यूजिंग योर इनोवेशंस. आप किस तरीके से अपने आइडियाज को ब्लॉग के थ्रू लोगों तक पहुंचा सकते हो, आपकी जो भी नॉलेज है, जैसे कि गर्ल्स को कुकिंग का हॉबी रहता है, तो वो सब भी चीज आप यहाँ पे ब्लॉग के ऊपर पब्लिश करिए, और बहुत सारी कंपनीज आपको कॉन्टेक्ट करेगी टू फॉर द एडवर्टाइजमेंट, और आप वहां पर अपनी अपने कंटेंट के बारे में आप पोस्ट करिए, अपनी चीजों के बारे में पोस्ट करिए, और आपको कंपनीज यू नो विल आप उसको एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू भी कर सकते हो. जैसे कि अगर मैं यहाँ पे अमेजोन का एड को अलाउ करता हूँ, तो इफ समवन बाय फ्रॉम माय वेबसाइट, अगर कोई यहाँ पे अमेजोन का एड दिख रहा है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक मोबाइल का एड दिख रहा है, और अगर कोई यूजर यहाँ से बाय करता है, तो एक्चुअल आई विल गेट अ कमीशन जस्ट लाइक LIC एजेंट. जैसे कि LIC एजेंट का काम क्या होता है, एक पॉलिसी लाके कंपनी में देता है तो उसको एक कमीशन मिलता है. वैसे ही मेरे ब्लॉग के ऊपर अगर कोई कंपनी एड चला रही है और उस कंपनी को अगर बिजनेस मिल रहा है, तो वो कंपनी मुझे कमीशन पे करेगी. इसे बोलते हैं एफिलिएट मॉडल. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आपको 3 तरीके का एड दिखाया, एक शॉपिंग एड्स, एक सर्च एड्स, और तीसरा है ऑर्गेनिक SEO.
ठीक है, ऑर्गेनिक में आने के लिए, ऑर्गेनिक का यहाँ पे मतलब ये है टू टू रैंक ऑन फर्स्ट पेज ऑफ गूगल विदाउट पेइंग टू गूगल. तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिजिटल मार्केटिंग कोर्स इन अहमदाबाद, मैंने ये कीवर्ड डाला है. एंड यू कैन सी हियर आर द कंपनीज वेर यू कैन सी माई नेम एंड माई कंपनी नेम एंड दिस आर द अदर कंपनीज ऑल्सो देयर. सो यहाँ पे ऑर्गेनिकली यहाँ पे टॉप रैंकिंग में आने के लिए जो प्रोसेस है उसको हम बोलते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन. ठीक है, तो वो एक चीज आप सीख सकते हो. और ये एक यू नो इजी कोर्स है. जिन लोगों को, जिन स्टूडेंट्स को कोडिंग में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है एंड वांट टू ट्राई समथिंग डिफरेंट, तो SEO is the best opportunity for you guys because यहाँ पे ads कर चला के तो top में आना it's a easy thing. मैं आपको Google को pay कर रहा हूँ और Google मेरी ads यहाँ पे दिखा देगा. But this is something that I will not pay to Google and यहाँ पे organically मुझे top ranking में यहाँ पे first page पे आना है मेरे particular keywords को. ठीक है, तो वो भी चीज आप कर सकते हो. एंड इट इज ऑल अबाउट SEO. एंड जो मैंने अभी स्क्रीन में बताया कि बहुत सारी ऑडियंस यहाँ पे ऑलरेडी यूज कर रही है, ऑलरेडी अ बिग ऑडियंस आर देयर हियर ऑनलाइन. तो एवरेज जो यूजेज है इंडिया के अंदर 4 to 5 hours वन पर्सन इज यूजिंग मोबाइल. मिनिमम 5 घंटे एक बंदा मोबाइल यूज कर रहा है इंडिया के अंदर. ठीक है, तो उसको हम वही एड दिखाएंगे जो उसका इंटरेस्ट बेस है. अगर कोई रियल एस्टेट के बारे में सर्च कर रहा है तो उसको फेसबुक में सिर्फ रियल एस्टेट का ही एड दिखाना है. अगर कोई मोबाइल सर्च कर रहा है, आईफोन के बारे में सर्च कर रहा है, तो उसको उसके इंटरेस्ट के हिसाब से एड्स दिखाना है. एंड यू कैन सी इट्स जस्ट 1 मिनट 10 योर टाइम. तो आप सोचिए पूरे दिन में, एक दिन में ऑनलाइन कितनी चीजें हो रही है हर एक अलग अलग प्लेटफॉर्म के ऊपर. तो अगर आप ये चीज सीख ले कि कौन से प्लेटफॉर्म का किस तरीके से आप यूज कर सकते हो ऑनलाइन एड्स दिखाने के लिए अपने क्लाइंट्स के लिए, देन यू कैन मेक अ बिग मनी. ठीक है, सो व्हाई आपको डिजिटल मार्केटिंग ही मैं क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ? व्हाई? बिकॉज ट्रेडिशनल मार्केटिंग अभी धीरे धीरे खत्म हो रहा है. जो लोग डोर टू डोर सेलिंग कर रहे हैं वो लोग अभी मार्केट में नहीं है. ऑलमोस्ट दे आर वैनिश्ड आउट बिकॉज कंपनीज आर, जिन लोगों का बजट था पहले ट्रेडिशनल मार्केटिंग के अंदर जैसे कि होर्डिंग्स लगाना, न्यूज़पेपर में एड देना, वो धीरे धीरे अभी वो शिफ्ट हो रहे हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर. जिन लोगों का आज से 10 साल पहले बजट था सिर्फ 3% 4% डिजिटल मार्केटिंग का, दे आर स्पेंडिंग 50% ऑफ देयर मनी इन डिजिटल प्लेटफॉर्म. सो दैट इज वाई इट इज, आप अभी नहीं सीखोगे तो बाद में भी अगर आप कोई बिजनेस करोगे या फिर सर्विस इंडस्ट्री में जाओगे या फिर इस इंडस्ट्री में जॉब करोगे, आपको ये डिजिटल मार्केटिंग तो सीखना ही पड़ेगा. इट इज मस्ट नाउ, क्योंकि आप अभी ट्रेडिशनल मार्केटिंग, कोई भी प्रोडक्ट ले लो या फिर सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री ले लो, जिसका प्रेजेंस ऑनलाइन नहीं है वो अपने बिजनेस को कभी भी ग्रो नहीं कर पाएगा आने वाले कुछ सालों के अंदर. इट विल बी अ मस्ट फॉर एवरीवन. और हर एक बिजनेसिस को वेबसाइट भी होना जरूरी है. और इंडिया में अभी बहुत सारे ऐसे बिजनेसिस है जिन लोगों के पास अभी भी वेबसाइट नहीं है. ठीक है, सो जैसे US में अभी कल्चर है कि स्वीपर के पास भी वेबसाइट है. ठीक है, तो वही कल्चर यहाँ पर धीरे धीरे डेवलप होने वाला है. बट वो डेवलप हो उससे पहले अगर आप लोग ये सब चीजें सीख लोगे तो यू विल बी इन अ राइट पोजिशन एट आफ्टर सर्टेन टाइम. सो यहाँ पे ट्रेडिशनल मार्केटिंग में रीच लिमिटेड है, नॉन वर्सेटाइल है, डिलेड कम्युनिकेशन है, क्योंकि न्यूज़पेपर में एड लगता है, आपके पास कोई रिपोर्ट नहीं रहेगा कि कितने लोगों ने एड देखा, कितने लोगों ने एक्चुअल में, अगर आप किसी को पैम्फलेट बांटने के लिए बता दे तो एक्चुअल में उसने कितने लोगों को प्लेटफॉर्म आपके एड्स को डाला है, यू डोंट हैव एनी डेटा. एक्सपेंसिव भी है, इवन जो होर्डिंग्स लगाते हैं उसका भी, अगर मुझे सीधी रोड के ऊपर एक होर्डिंग लगाना है मेरे कोई रियल एस्टेट प्रोजेक्ट का, तो उसका चार्जेस लाखों में है. ठीक है, सो इवन दैट आई एम नॉट हैविंग द डेटा दैट हाउ मेनी पीपल्स हैव एक्चुअली व्यू माय एड्स एंड कॉल मी. सो इसका बिगेस्ट नेगेटिव पॉइंट ये है कि ट्रेडिशनल मार्केटिंग एक्सपेंसिव भी रहता है और मेरे पास उसका कोई डेटा भी नहीं है कितने लोगों तक पहुंचा और कितने लोगों ने मुझे कॉल किया और मुझे बिजनेस मिला. तो पुअर कैंपेन मेजरमेंट है यहाँ पे. ठीक है, और डिजिटल मार्केटिंग में क्या है, मैं सब लोगों को एड नहीं दिखाने वाला हूँ, मैं उन्हीं लोगों को एड दिखाऊंगा जो एक्चुअल में मेरी प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं. जैसे कि फेसबुक मुझे पहले से ही ऑडियंस दे देगा कि
फेसबुक के पास एक डेटाबेस है, इंटरेस्ट बेस्ड डेटा है, कि अगर मेरा रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट है अहमदाबाद के अंदर और मैं चाहता हूं कि जो डॉक्टर्स है, लॉयर्स है, बिजनेस ओनर्स है, वही लोगों के फेसबुक के यूजर्स को मुझे एड्स दिखाना है, सो उससे क्या होगा, अगर 100 पोटेंशियल लोग मेरी एड्स देखेंगे तो ऑब्वियसली है मुझे उसमें से 2-3 कॉल तो मिनिमम आ ही जाएंगे। सो उससे क्या होगा है, रीच एकदम ऑथेंटिक हो जाएगी, क्योंकि फेसबुक भी जो भी अकाउंट बनाता है उसका ऑथेंटिकेशन के लिए मोबाइल नंबर यूज करता है, तो फेसबुक के पास जो ऑडियंस है वो ऑथेंटिक ऑडियंस है, ठीक है। तो अगर आप अपने हिसाब से एड्स को टारगेट करो, और दूसरा फिल्टर ये होता है एज ग्रुप, इवन यू कैन ऑप्टिमाइज इट विद द एज, जेंडर बेस्ड भी आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो, एज वाइज सिलेक्ट कर सकते हो, ऑडियंस लोकेशन वाइज सिलेक्ट कर सकते हो, और इस उसके इंटरेस्ट के हिसाब से भी आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो, जिससे आपका ऑडियंस, अगर मुझे सिर्फ 10 लोगों को टारगेट करना है अहमदाबाद के अंदर, जिन लोगों ने सपोज मेरा प्रोडक्ट है आईफोन का कवर बेचना है मुझे, और उसमें भी मुझे सिर्फ 100 लोगों को ही एड दिखाना है जो ये मेरे कस्टमर्स है, जैसे कि कोई एक पर्टिकुलर का मॉडल है आईफोन का और मुझे उसके कवर का एड दिखाना है, तो उन 100 लोगों को भी मैं टारगेट कर सकता हूँ, ठीक है। सो इतना नैरो डाउन हो सकता है मेरा जो ऑडियंस, जो फिल्टर है वो, जो मुझे गूगल प्रोवाइड करता है यूजिंग गूगल एड्स, और इसका पूरा आपको अगर ट्रेनिंग लेना है तो मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा इन डिटेल, बट दिस इज द रीजन व्हाई पीपल आर मूविंग टू डिजिटल मार्केटिंग, बिकॉज इट्स अ वेरी चीप, कॉस्ट इफेक्टिव है, क्योंकि सबको मैं ऐड नहीं दिखा रहा हूँ, ओनली टारगेटेड कस्टमर को ऐड दिखा रहा हूँ, और दिखाने का भी पैसा नहीं है, जब कोई यूजर क्लिक करेगा गूगल की ऐड के ऊपर तभी मुझे पैसा देना है, ठीक है। नाउ आई विल शो यू वन कैंपेन सो यू गेट अ बेटर आइडिया। सो दिस इज वन कैंपेन ऑफ ज्वेलरी वेबसाइट, और यहाँ पे मैंने यस्टरडे आई स्पेंड अराउंड $80 एंड दीज आर द कैंपेन्स, ठीक है। यहाँ पे हम कैंपेन्स बनाते हैं, ये कैंपेन कैसे बनाना है, किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं, इट्स अ सेकेंडरी थिंग, बट दिस इज द समवेयर आई हैव डिजाइन द कैंपेन फॉर द कीवर्ड वाइट गोल्ड रिंग, वाइट गोल्ड ओपल एंगेजमेंट रिंग। अगर कोई ये कीवर्ड सर्च करता है गूगल में यूएस में से, तभी मेरा एड दिखेगा, एंड यू कैन सी दिस आर द इम्प्रेशन, दिस आर द थिंग, इम्प्रेशन मीनिंग व्हेन पीपल आर व्यूइंग माय एड, फॉर एग्जाम्पल डायमंड रिंग ऑनलाइन, तो दिस इज कॉल्ड इम्प्रेशन, बिकॉज आई एम नॉट गोइंग टू पे फॉर द पीपल हु सीज माय एड, ओनली व्हेन समवन क्लिक देन गूगल विल चार्ज मी। सो यू कैन सी आई गॉट 3 क्लिक्स फ्रॉम 428 इम्प्रेशंस, तो 3 क्लिक का मुझे $2 और 88 सेंट्स में ये क्लिक्स मुझे पड़े, ठीक है। सो दिस इज द एक्चुअली बेनिफिशियल फॉर एडवर्टाइजर, तो गूगल चार्ज नहीं कर रहा है मुझे एड दिखाने के, जब कोई क्लिक करेगा एड के ऊपर तभी मुझे चार्ज देना है। सो दिस इज हाउ वी कैन रन द कैंपेन्स, और इस पूरे पैनल को सीखना है अगर आपको, तो इसका एटलीस्ट 1 से 1.5 महीना लगता है, इस पूरी पैनल जो अभी आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, इसमें बहुत सारी फंक्शनैलिटी है, कीवर्ड्स है, सेटिंग्स है, लोकेशंस, एड स्केड्यूल, कौन से डिवाइस के ऊपर दिखाना है, आप देख सकते हो कि मोबाइल डिवाइस, कंप्यूटर, टैबलेट, अगर मुझे कहीं पर एड नहीं भी दिखाना है तो वो भी आप चीजें तो कर सकते हो। समवन हैड आस्क्ड मी अ क्वेश्चन, सो एसईओ के लिए ये कीवर्ड लगेगा, एसईओ के लिए भी कीवर्ड्स, तो दोनों की चीज के लिए लगेंगे, कीवर्ड्स के बिना तो कैसे कर सकोगे आप मार्केटिंग, ठीक है। सो कीवर्ड्स के लिए, एसईओ के लिए आपको अलग से अंडरस्टैंडिंग करनी पड़ेगी कि वेबसाइट को किस तरीके से आप ऑप्टिमाइज करते हो, किस तरीके से कीवर्ड्स को प्लेस करते हो विद इन द वेबसाइट। तो जो अल्गोरिदम है एसईओ का वो इस तरीके से काम करता है, जैसे कि एक पेज है सिलिकॉन रबर ट्यूबिंग, यहाँ पे तो ये जो कीवर्ड है मुझे यूआरएल में, टाइटल में, हेडर टैग्स के अंदर एंड विद इन द कंटेंट यू कैन सी योर कस्टम सिलिकॉन ट्यूबिंग, सिलिकॉन ट्यूबिंग ऐप, तो गूगल का जो क्रॉलर है वो सभी चीजों को पढ़ता है, और इसके बाद जैसे ही वो पूरा वेबसाइट का पेज इंडेक्स करता है अपने डेटाबेस के अंदर, तब जाके वो एक पेज को जस्टिफाई करता है कि दिस फॉर दिस कीवर्ड दिस इज द राइट पेज,
सो इट इज ऑल अबाउट ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन. जैसे कि मैंने अभी आपको ये चीज बताया और एसईओ के अंदर जो चीज है इट इज ऑल अबाउट ऑप्टिमाइजेशन. ठीक है, सो इन दिस वन आवर टाइम आई विल बी शोइंग यू दिस मॉड्यूल्स एसईओ. मैं आपको ब्रीफ दे दूंगा एसईओ, एसईएम, ईमेल मार्केटिंग, एफिलिएट मार्केटिंग, सोशल मीडिया कंटेंट, मोबाइल मार्केटिंग. ठीक है, सो यहाँ पे मैंने आपको ब्रीफ ऑलरेडी दे चुका हूँ अबाउट एसईओ. तो एसईओ का जो चीज है, जो मेन पिलर है, वो है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन. व्हाई? बिकॉज इट्स ऑल अबाउट राइटिंग अ प्रॉपर टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन. That is most important because यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक कंपनी जो है, जो यहाँ पे मैंने कीवर्ड डाला है, गूगल क्या चेक करेगा कौन सी साइट्स ने डायमंड रिंग ऑनलाइन वर्ड यूज किया है टाइटल के अंदर. सो यू कैन सी डायमंड रिंग्स डिजाइन, डायमंड रिंग लेटेस्ट डिजाइन ऑनलाइन, डायमंड फिंगर रिंग डिजाइन, डायमंड रिंग लेटेस्ट डिजाइन. ठीक है, तो जिन लोगों ने डायमंड रिंग्स फॉर वुमन ऑनलाइन, तो जिन लोगों ने टाइटल के अंदर डायमंड रिंग लिखा हुआ है उनका ही पेज गूगल यहाँ पे दिखा रहा है. तो ऐसे टोटल मोर देन 200 फैक्टर्स गूगल चेक करता है एक वेबसाइट को टॉप रैंकिंग में लाने के लिए. मगर इनमें से टाइटल, डिस्क्रिप्शन और URL, दिस थ्री आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स. व्हाई? बिकॉज गूगल यहाँ पे वो चीज दिखाने वाला है ऑनलाइन, क्योंकि यही चीज आपने जो वेबसाइट में डाली होगी वही चीज आपको यहाँ पे दिखाई गई. बाय बैग्स ऑनलाइन, एक दूसरा कीवर्ड मैं आपको दिखाता हूँ. ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बैग्स ऑनलाइन लिखा तो मुझे बहुत तरीके की अलग अलग बैग्स यहाँ पे दिखा रहा है. तो वुमन बैग्स ऑनलाइन इन इंडिया, बैग्स, ब्रांडेड बैग्स, बैग्स एंड लगेज अप टू 80% ऑफ ऑन स्नैपडील. तो ये लोगों ने अपनी वेबसाइट को टॉप 10 में क्यों, कैसे लाया है, तो उन लोगों ने प्रॉपर इसको रिसर्च करके एक URL भी प्रॉपर बनाया है. URL का मतलब ये, यहाँ पे जो लिंक सेट हो रहा है, जो लिंक बन रहा है डोमेन के बाद का, उसको भी आपको ऑप्टिमाइज करना है, तभी जाके आपका टॉप 10 में आने का चांसेस बढ़ेगा. ठीक है, यहाँ पे एक चीज हो गई कि मेरे पास एक प्रॉपर साइट में पेजेस डिजाइन करने पड़ेंगे. जैसे कि यहाँ पे वुमन बैग्स है, तो जितने भी तरीके की बैग्स यहाँ पे है उसका प्रोडक्ट्स का पूरा यहाँ पे प्रॉपर लिस्टिंग है. यहाँ पे ऊपर भी बाय ब्रांडेड बैग्स ऑनलाइन फॉर वुमन्स एट उसकी कंपनी का नाम है. लाइक इसी तरीके से आपको यहाँ पे जो टाइटल लिखा है वही गूगल में उसको रिफ्लेक्ट होगा. और उसके बाद जो डिस्क्रिप्शन है उसको बोलते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन इन अ कोड नेम. ठीक है, तो वो जो मेटा डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे उसको लिखना पड़ेगा. और वो इतना इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैंने चीज लिखी है वो मेटा डिस्क्रिप्शन में भी बोल्ड होके आ रही है. देखो, बाय बैग्स ऑनलाइन बोल्ड हो चुका है, बैग्स लगेज ऑनलाइन. तो जो मैंने वर्ड यहाँ पे सर्च किया है वो सभी चीजें बोल्ड हो रही है. ठीक है, तो गूगल का जो एल्गोरिदम्स है वो इस हिसाब से काम करता है कि जो यूजर सर्च कर रहा है उस कीवर्ड को वो पूरे सिस्टम में चेक करता है, और जो जो साइट्स ने अच्छे से मार्केटिंग किया और अपने टाइटल डिस्क्रिप्शन में प्रॉपरली उसको यूटिलाइज किया है उसका पेज यहाँ पे फर्स्ट टॉप 10 में दिखेगा. और ये इतना फास्ट होता है, माइक्रो सेकंड में होता है, 0.72 सेकंड में यहाँ पे इसने मुझे टॉप 10 रिजल्ट ला के दे दिया. इवन मैं अभी सर्च भी नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि बाय रिस्ट वॉचेस फॉर मेन, मैंने यहाँ पे सर्च किए पहले, उसे एंटर किया उससे पहले यहाँ पे ये क्लिक नहीं किया है. ठीक है, ये सजेशंस मुझे दिखा रहे हैं कि यू माइट बी लुकिंग फॉर समथिंग लाइक दिस. ठीक है, सो ये कैसे पता चला गूगल को कि आई माइट बी लुकिंग फॉर फास्ट ट्रैक वॉचेस और मेंस और एनी अदर सोनाटा वॉचेस फॉर मेन. सो गूगल का जो इसके पीछे मैकेनिज्म है उसका नाम है गूगल हमिंग बर्ड. ठीक है, तो जो हमिंग बर्ड है वो यूजर्स को हेल्प करता है सर्च क्वेरी को मीनिंगफुल बनाने के लिए. ठीक है, सो दिस इज द गूगल एल्गोरिथम. ऐसे बहुत सारे एल्गोरिथम को आप अगर समझ लेते हो तो आप एक अच्छे मार्केटर बन सकते हो. और इसका डिमांड यहाँ से ज्यादा US में है. अगर आप लोग वहां पर भी एक अच्छी पैकेजेस में जॉब करना चाहते हो तो अगर आप ये कोर्स भी सीख लोगे तो यू विल बी इन better position after reaching overseas countries. ठीक है, so now we'll move to another point. यहाँ पे आपको SEO के बारे में बताया मैंने. There are two parts of SEO. एक on page है और एक off page है.
ऑफ पेज के अंदर मुझे अलग अलग वेबसाइट्स में जाके एक्चुअल में पोस्ट करना पड़ेगा मेरी वेबसाइट के लिंक्स को। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से मैंने लोगों के ब्लॉग्स यहाँ पे पोस्ट किए हैं। व्हाई पीपल आर पोस्टिंग ब्लॉग्स हियर, बिकॉज गूगल कंसिडर कंटेंट, गूगल लाइक्स कंटेंट, वो भी फ्रेश कंटेंट। जैसे कि लेटेस्ट न्यूज ऑन मोदी, तो हाउ डज गूगल नो दैट 1 आवर के पहले इस एनडीटीवी ने ये न्यूज डाला है? हाउ डज गूगल नो दैट कि 2 डेज अगो हिंदुस्तान टाइम्स ने यहाँ पे कुछ कुछ डाला है, ट्विटर्स मुझे दिखा दिया। तो इतना फास्ट कैसे गूगल ये कैच कर लेता है, 1 घंटे पहले क्या चीज किसने पोस्ट करी है, वो सब कैसे कर देता है? तो इसके पीछे जो मैकेनिज्म है वो अल्गोरिदम्स की वजह से है। और गूगल वॉन्ट्स दैट आप अपनी बिजनेस के बारे में कुछ ना कुछ पोस्ट करें, शेयर न्यू कंटेंट। अगर आप अपनी वेबसाइट के अंदर एक ब्लॉग का सेक्शन बना देते हो और वहां पर फ्रीक्वेंटली पोस्ट करते हो, तो इट विल बी अ बिगेस्ट बेनिफिट फॉर यू। क्योंकि उससे क्या होगा, जैसे जैसे गूगल का क्रॉलर आपकी वेबसाइट पे आएगा, तो गूगल का क्रॉलर को ये न्यूज, अलग अलग चीजें जो आप पोस्ट कर रहे हो अपने बिजनेस के बारे में, कस्टमर्स को समझाने के लिए अपनी प्रोडक्ट्स के बारे में, या फिर टेस्टिमोनियल्स हो गया, या फिर एनी अदर थिंग्स दैट यू आर पोस्टिंग ऑन योर ब्लॉग सेक्शन ऑन द वेबसाइट, तो उससे आपके यूजर बेस को भी फायदा रहेगा। और दूसरी चीज, गूगल के क्रॉलर को ये लगेगा दैट यू आर फ्रीक्वेंटली पोस्टिंग समथिंग, एंड गूगल विल शो योर वेबसाइट ऑन द फर्स्ट पेज। सो पोस्टिंग कंटेंट ऑन एवरी वेबसाइट इट इज मस्ट। इसीलिए आज के टाइम में इफ यू आर अ गुड राइटर यू कैन ऑल्सो अर्न अ गुड मनी। अगर आपका अंग्रेजी थोड़ा अच्छा है और आपको राइटिंग करने में मजा आता है, तो आप राइटिंग करके भी एक अच्छी इनकम, साइड इनकम जनरेट कर सकते हो। यू कैन सी हियर आई हैव पोस्टेड दिस ब्लॉग ऑफ वन ऑफ द ई-कॉमर्स कंपनी एंड आई हैव गिवन देम अ लिंक। तो मैं ये लिंक देने के लिए भी उनसे चार्ज करता हूँ। आई एम जस्ट, इट इज माई प्लेटफॉर्म, इट इज लाइक अ न्यूज पेपर प्लेटफॉर्म, एंड ये मेरा लिंक है और यहाँ पे लोग ब्लॉग पोस्ट करते हैं। एंड इट कैन बी अ इनोवेटिव आइडियाज फॉर यू गाइज। जिन जिन लोगों को इंटरेस्ट है लिखने में, जिन स्टूडेंट्स का राइटिंग स्किल अच्छा है, तो आप अपने एक नीश को पकड़ के इस तरीके से एक ब्लॉग प्लेटफॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। और इसका खर्चा बहुत ही कम है, 4-5 हज़ार रुपये में ये डोमेन और ये होस्टिंग और ये थीम मिल जाएगा आपको। और आप इसको अच्छे से मैनेज करोगे तो मतलब कि आपके पास एक अच्छे कंटेंट हो जाएंगे, एटलीस्ट 50-60 ब्लॉग्स आपके पास हो जाएंगे, तो आपके पास ऑटोमेटिकली एडवर्टाइजर्स का ईमेल्स आना शुरू हो जाएगा और वो लोग आपको पैसे देंगे। और यू नो, यू कैन सी हियर आर द सिंपल ईमेल्स आई एम गेटिंग एंड आई एम आस्किंग देम फॉर द मनी। ठीक है, इट कैन बी अ सेकंड इनकम सोर्स फॉर यू गाइज। ठीक है, सो इट इज समथिंग दैट यू कैन यूज फॉर अपकमिंग टाइम्स। और अगर आप इसमें और डिटेल में जाना चाहोगे तो आपको ऑनलाइन भी बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने SEO के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन कर दिया है। नाउ विल टॉक अबाउट SEM। SEM के अंदर जैसे मैंने बताया कि शॉपिंग एड्स, सर्च एड्स, तो इसके लिए भी आपको कीवर्ड्स के क्लिक्स के ऊपर पैसा देना है। जैसे कि मैंने कैंपेन्स में बताया अभी आपको किस तरीके से गूगल चार्ज करता है। और इसका जो कीवर्ड है, जो मेन चीज है इसके दोनों के लिए, SEO और SEM के लिए, वो है कि कीवर्ड पैनल को समझना, डिजिटल मार्केटिंग सर्विस। ये एक कीवर्ड है और मैं जानना चाहता हूँ कि अहमदाबाद में से कितने लोग इस कीवर्ड को सर्च कर रहे हैं। तो मेरे पास ये पूरा डेटा आ जाएगा विद इन 1 क्लिक। तो मतलब मैं, ये ऐसी चीज हो गई इन लेमन लैंग्वेज कि मैं अहमदाबाद में मेरी एड देख रहा हूँ और न्यूज़पेपर कितने लोग पढ़ रहे हैं रोज के, तो वो मुझे पता चल जाएगा, तो मेरा एड इफेक्टिव रहेगा, वो मुझे आइडिया आ जाएगा। वही चीज डिजिटल मार्केटिंग में मेरे पास ये टूल के थ्रू गूगल मुझे सब बता देगा कि ये इतने लोग अहमदाबाद में से डिजिटल मार्केटिंग सर्विस के ऊपर 390 लोग सर्च कर रहे हैं एवरी मंथ। दिस इज द ब्यूटी ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, के मुझे पहले से ही पता है कि कौन से कीवर्ड्स को लोग कितने टाइम यूज कर रहे हैं। ठीक है, और उसके बाद जब मैं एड चलाऊंगा तो मेरा जो क्लिक्स रेशियो होगा वो अच्छा रहेगा। अगर मेरा वेबसाइट प्रॉपर है, अगर मेरा बिडिंग प्रॉपर है, तो मेरा जो सर्च एड्स है वो गूगल में अच्छे से परफॉर्म करेगा। उसी तरीके से मैं
प्रोडक्ट बेस्ड कीवर्ड्स आपको बताता हूँ, बाय डायमंड रिंग ऑनलाइन। अगर ये कीवर्ड को मैं जानना चाहता हूँ कि अहमदाबाद में से कितने लोग इसको सर्च कर रहे हैं, तो यू कैन सी इसका वॉल्यूम थोड़ा कम है। तो अगर मेरा वेबसाइट ये कीवर्ड के ऊपर मेरा वेबसाइट गूगल में टॉप रैंकिंग में आ भी गया, तो आई माइट नॉट गेट अ रिजल्ट दैट आई एम लुकिंग फॉर, मुझे इतना बिजनेस नहीं मिलेगा क्योंकि उस कीवर्ड के ऊपर वॉल्यूम ही नहीं है। तो मुझे डिसेंट वॉल्यूम वाले कीवर्ड्स पकड़ना है जिसका कॉम्पिटिशन भी मीडियम हो और मुझे डिसेंट से सर्च क्लिक्स भी मिल जाए, ठीक है। तो इसके यूजेज को करके आप दोनों में यूज कर सकते हो, SEO करने के लिए भी और गूगल एड्स रन करने के लिए भी इसको आप यूज कर सकते हो। अभी तीसरी चीज जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट, कि जो भी आप एफर्ट्स डाल रहे हो इसका अल्टीमेट रिजल्ट क्या आ रहा है, मतलब मेरे पास कौन सा यूजर कहाँ से आ रहा है, कैसे आ रहा है। तो गूगल वो भी मुझे फ्री में दिखा रहा है एंड इट इज लाइक कंप्लीट मेरे बिजनेस के लिए मुझे एक रोड मैप दिखाएगा कि आगे मेरे बिजनेस को कैसे मार्केटिंग में करूंगा। क्योंकि यहाँ पे एक कंपनी का मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, दिस इज वन ऑफ माय क्लाइंट ब्लेज वीडियो, ही इज फ्रॉम चाइना एंड मैं इसका मार्केटिंग कर रहा हूँ। तो ये मुझे रिपोर्ट दिखा रहा है गूगल एनालिटिक्स के अंदर कि पेड सर्च करके कितने लोगों ने क्लिक किया, कितना सेशन आया है। सेशन का मतलब है कि एक यूजर मेरी वेबसाइट पर आया है और एक पर्टिकुलर टाइम के पीरियड के लिए उसने मेरी वेबसाइट पर कुछ एक्टिविटीज करी है, तो वो एक सेशन हो गया। फिर 2-3 घंटे बाद उसने दूसरी बार मेरी वेबसाइट खोला तो वो दूसरा सेशन स्टार्ट हो गया। तो सेशन हमेशा यूजर से ज्यादा ही होंगे, ठीक है। तो न्यू यूजर्स इतने हैं, सेशंस इतने आए हैं और यहाँ पे एवरेज टाइम कितना है वो भी मुझे मिल जाएगा। तो 1 मिनट के आसपास एक यूजर यहाँ पे रह रहा है वेबसाइट के ऊपर पेड सर्च के थ्रू अगर जो आ रहा है, और उसने इतने डॉलर्स का उसको बिजनेस दिया है, ठीक है। और ऑर्गेनिक सर्च का भी यहाँ पे डेटा है। डायरेक्ट का मतलब है जिस यूजर को डायरेक्ट गूगल में डायरेक्ट, जैसे कि अगर मैं आपको बोलूँ अमेजोन आप ओपन करके एक ऑर्डर डाल दीजिए तो आप डायरेक्ट सर्च करोगे, गूगल में जाके अमेजोन नहीं लिखोगे बिकॉज यू नो दैट डोमेन अमेजोन। तो वो हो गया डायरेक्ट यूजर, ठीक है। तो डायरेक्ट यूजर को भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि मेरी वेबसाइट का एक्चुअल में कितना पॉपुलैरिटी है, तो वो भी यहाँ से मेजर हो जाएगा। तो ईमेल मार्केटिंग भी है, ईमेल मार्केटिंग करके भी आप कर सकते हो अपने बिजनेस को ग्रो। यू कैन सी आई हैव गॉट अराउंड 3 orders फॉर अराउंड $383 के ऑर्डर्स आए इसको। रेफरल मतलब कि जैसे कि ये ब्लॉग का वेबसाइट हो गया और वहां से मुझे विजिटर आने लगे तो वो भी ट्रैक करेगा गूगल। तो यहाँ पे मेरे पास एक कंप्लीट रिपोर्ट आ जाएगा कि कौन सा यूजर अपने मोबाइल से क्या कर रहा है और कहाँ पे क्लिक किया है। ये इज जस्ट ट्रेलर, यहाँ पे बहुत सारी चीजें है जो यूजर की सभी चीजें मुझे दिखाएगा केवल आईपी एड्रेस के अलावा। आईपी एड्रेस के अलावा मुझे सभी चीजें पता चल जाएंगी कि यूजर ने क्या क्या चीजें करी है अपने डिवाइसेस के ऊपर। यहाँ पे मैं डिवाइस कैटेगरी को भी यहाँ पे डाल दूंगा तो मुझे यहाँ पे गूगल ये रिपोर्ट देगा कि जो पेड सर्च से आए हैं वो लोग डेस्कटॉप से आए हैं या मोबाइल से आए, मोबाइल से मेरे कितने ऑर्डर आ रहे हैं और डेस्कटॉप से कितने ऑर्डर आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैं ब्राउजर को भी चेक कर सकता हूँ, मतलब यूजर कौन सा ब्राउजर यूज कर रहा है, सफारी यूज कर रहा है, क्रोम यूज कर रहा है, सैमसंग इंटरनेट, जितना भी ब्राउजर है दुनिया में सभी ब्राउजर के लिस्ट आउट मुझे यहाँ पे दिखा देगा कि ये ब्राउजर यूज कर रहा है, ठीक है। और यूएस के तो अंदर इंटरनेट कनेक्शन कौन सा यूज कर रहा है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा कि यूजर कौन सा इंटरनेट कनेक्शन यूज कर रहा है, जैसे कि यहाँ पे GTPL हो गया, दूसरी कंपनीज जो है एयरटेल जियो वगैरह वगैरह, तो यूएस के अंदर मुझे ये वो प्रॉपर डेटा भी मिल जाएगा, ठीक है। साइट कंटेंट, कौन सा यूजर कहाँ से आ रहा है, मतलब मेरे वेबसाइट के ऊपर कितना टाइम, ये जो एक लिंक है उसके ऊपर पेज व्यूज कितना हुआ है उस महीने में, तो मुझे ये भी पता चलेगा। लैंडिंग पेज कौन सा है, मतलब यूजर कौन से पेज के ऊपर से मेरे वेबसाइट पे लैंड हो रहा है और कहाँ से एग्जिट हो रहा है। एग्जिट पेज से मुझे ये भी जानने को मिल जाएगा कि यूजर जब एग्जिट हो रहा है तो इस पेज से अगर एग्जिट हो रहा है तो अगर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, अगर मुझे वो फिक्स करना है तो वो मुझे आइडिया रहेगा। सो यहाँ पे अल्टीमेटली गूगल विल टेल मी एवरी डिटेल्स ऑफ माय वेबसाइट इन फ्री ऑफ कॉस्ट। इस टूल का कोई भी चार्जेस नहीं है और ये सिर्फ एक सिंपल सा कोड आप अपनी वेबसाइट में डाल के इस चीज को आप पूरी तरीके से यूज कर सकते हो।
यहाँ पे दो तरीके के गोल होते हैं, एक ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए और एक सर्च बेस्ड वेबसाइट के लिए। जो वेबसाइट लीड बेस्ड काम कर रही है उनके लिए गोल्स, मतलब के इंक्वायरीज जो आएंगी वही उनके लिए गोल्स होंगे, ठीक है। और दूसरी है ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए, तो वो है शॉपिंग एड्स, जो भी आपने रेवेन्यूज देखे हैं, तो वो एक ऑर्डर का एवरेज ऑर्डर वैल्यू क्या है, कितने ट्रांजेक्शन हुए हैं और कितना बिजनेस उसको मिला है, उस हिसाब से आप देख सकते हो। एक्चुअली जनवरी मंथ में थोड़ा कम बिजनेस हुआ है बिकॉज ऑफ द हॉलीडे सीजन इन यूएसए। अभी आप दिसंबर का मंथ का रेवेन्यू अगर देखो तो इट इज क्वाइट हायर कंपेयर टू लास्ट मंथ, $38,000 का उसको बिजनेस मिला है। इवन सेल्फ परफॉर्मेंस कौन सा है, मेरा प्रोडक्ट कौन सा कैसे परफॉर्म कर रहा है वो भी मैं देख सकता हूँ कि मेरे पास अगर 10 प्रोडक्ट है तो कौन से और कौन से प्रोडक्ट के ऊपर मुझे ज्यादा ऑर्डर मिल रहा है, वो सभी चीजें मैं देख सकता हूँ। सो यहाँ पे एनालिटिक्स के थ्रू मुझे कंप्लीट रिपोर्ट मिलेगा, एक कंप्लीट ओवरव्यू रिपोर्ट मिलेगा एनालिटिक्स के अंदर। तो एक चीज हो गई कैंपेन, गूगल एड्स का कैंपेन, गूगल एनालिटिक्स। नाउ लेट्स गेट बैक टू द पीपीटी। सो SEM के बारे में मैंने आपको बताया, तो ये पूरा सर्च एड्स और शॉपिंग एड्स उस दोनों का ज्यादा चलता है बिकॉज दिस इज द एक्चुअली एड्स दैट जनरेट रेवेन्यू फॉर द क्लाइंट्स। तो नॉर्मली अगर आप सर्च एड्स और शॉपिंग एड्स चलाना भी अगर सीख लेते हो तो इट विल बी अ बिगेस्ट बेनिफिशियल फॉर यू। एंड आप इसको सही से अगर दो तीन कंपनी का कैंपेन्स भी अगर अच्छे से चला सको तो इट विल बी अ गुड बेनिफिशियल फॉर यू। अभी तीसरा हो गया ईमेल मार्केटिंग। ईमेल मार्केटिंग अभी बहुत ही चल रहा है बिकॉज जो यूजर्स वेबसाइट के ऊपर आ रहा है पर वो एंड टाइम पे चेकआउट के टाइम पे लेफ्ट कर रहा है, लीव कर देता है कार्ट को और वो पेमेंट प्रोसेस नहीं कर रहा है, तो उन यूजर्स को आप एक प्रोफेशनल ईमेल डाल सकते हो और इस तरीके भी एड चला सकते हो। जैसे आप ग्रामरली का एड देख रहे हो, शॉपिफाई का एड देख रहे हो, इस तरीके भी एड्स आप चला सकते हो ईमेल के अंदर। उसी तरीके से आप ईमेल के कैंपेन भी चला सकते हो। यू कैन सी दिस इज वन ऑफ द कैंपेन, यहाँ पे मुझे एक ईमेल आता है और यहाँ पे डेमो के लिए मुझे पूछ रहा है, मेल मंच के थ्रू इसने मुझे मेल किया है। तो इट्स अ मार्केटिंग प्लेटफॉर्म फॉर ईमेल, मेल मंच। उसी तरीके से मेल चिंप भी आता है, तो उसमें आपको अगर खुद से भी ट्राई करना हो तो आप स्टूडेंट्स कर सकते हो ईमेल के बारे में। ये एक बहुत ही इजी प्लेटफॉर्म है, जैसे आप फेसबुक में अकाउंट बना के करते हो वैसे ही चीज है मेल मार्केटिंग। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ईमेल मार्केटिंग करके उनका पैकेज है 1.5 लाख रुपए का महीने का, सिर्फ ईमेल मार्केटिंग की बात कर रहा हूँ मैं, ये पूरे मॉड्यूल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ ये ईमेल मार्केटिंग करके बहुत सारे लोगों का पैकेज यहाँ पे अहमदाबाद में की बात कर रहा हूँ, बाहर की बात नहीं कर रहा हूँ। जो लोग कंपनी में 10 से 12 कंपनी का सिर्फ ईमेल मार्केटिंग कैंपेन चला रहे हैं, वीकली कैंपेन रहता है उसका, इस वीक में हम ये ऑफर्स देने वाले हैं, दूसरे वीक में ये ऑफर्स देने वाले हैं, उन लोगों के पास ईमेल का डेटा भी होता है और आपको सिर्फ उसको मैनेज करके टाइम टू टाइम एक टेम्पलेट्स बना के उसको वहां पर उन लोगों को सेंड करना है और वहां से बिजनेस जनरेट करना है। सो इट इज समथिंग दैट इज वेरी इजी टू लर्न और यहाँ पे आप इस चीज को भी कर सकते हो ईमेल मार्केटिंग के थ्रू, यू कैन मेक अ गुड मनी, ठीक है। और इन सब के अंदर कुछ स्टूडेंट्स का ये भी अगर रिक्वायरमेंट है कि मुझे खुद का बिजनेस करना है, देन इट विल बी अ बेटर, फार बेटर देन जॉब, अगर आप अपने खुद की प्रोडक्ट को लेके आते हैं, क्योंकि बहुत सारे कई लोग जो है अभी सिर्फ अमेजोन के ऊपर अपनी प्रोडक्ट्स बेच के खुश हो रहे हैं, मगर उन लोगों को पता नहीं है कि अमेजोन के अलावा अगर आप खुद से अपनी ब्रांड को इवोल्यूट करते हो, वेबसाइट बना के करते हो, तो आपको अमेजोन को कमीशन नहीं देना पड़ेगा। अमेजोन इज चार्जिंग अ बिग कमीशन और जो GST वगैरह है उससे जो प्रॉफिट है जो अमेजोन सेलर है उसका बहुत कम हो जाता है। इवन प्रोडक्ट्स जो रिटर्न आते हैं उसके लिए भी उसको चार्जेस देने पड़ते हैं, ठीक है। सो अगर आपके पास कोई यूनिक आइडिया है, इनोवेटिव आइडिया है, तो शॉपिंग ये प्रोडक्ट्स को आप ऑनलाइन बेच भी सकते हो और वो भी इंडिया के अंदर नहीं, आप आउट ऑफ कंट्री भी इसको बेच सकते हो, ऑनलाइन मीडियम को यूज कर सकते हो। बट ऑल यू नीड अ इनोवेटिव आइडिया फॉर डूइंग दिस, ठीक है। सो दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल कैंपेन, हियर आई एम शोइंग यू ऑन दिस स्क्रीन। तो इस तरीके के नॉर्मली हम क्या करते हैं कि जो जो बंदे ने
वेबसाइट के ऊपर आया है और उसने फिर लेफ्ट कर दिया है, हम उसी को मेल कर देंगे दैट यू हैव फॉरगेट टू मेक अ चेकआउट प्रोसेस एंड इफ यू आर डूइंग इट द चेकआउट प्रोसेस नाउ वी विल गिव यू 15% ऑफ डिस्काउंट। तो उससे क्या होता है, अगर मैं 1000 लोगों को ये ऐसे मेल भेजूंगा जिन लोगों ने मेरी वेबसाइट को विजिट किया है, तो उसमें से कुछ लोग तो मेरे को ऑर्डर दे ही देंगे अगर मैं उसको 15% डिस्काउंट देता हूँ। अगर वो नहीं देते फर्स्ट वीक में तो मैं उसके बाद 20% का डिस्काउंट दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप उसको यूज कर सकते हैं। नाउ वी विल टॉक अबाउट एफिलिएट मार्केटिंग। ये जैसे कि अमेजोन एफिलिएट का जो मॉडल है, तो बहुत सारी प्रोडक्ट्स को आप अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर इसी तरीके से दिखा सकते हो। आपको सिर्फ यहाँ पे बिकम अ एफिलिएट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे एक लास्ट में ऑप्शन आता है बिकम एन एफिलिएट, दिस इज द ऑप्शन बिकम एन एफिलिएट। तो यहाँ पे आपको जो भी प्रोसेस आता है, अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स वगैरह देना है, और इसको भी आप अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर डाल के अच्छे पैसे कमा सकते हो। आपको इसके लिए सिर्फ इतनी चीज चाहिए, आपके पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां पर आप अपनी एड्स दिखा सको, जैसे कि यूट्यूब का वीडियो हो गया या फिर जैसे मैंने अभी ब्लॉग दिखाया है। तो इन दो प्लेटफॉर्म को यूज कर सकते हैं, और यहां से जो आपको लिंक्स मिलेंगे वो सिर्फ आपको और इमेज के जो लिंक्स होंगे या फिर डायरेक्ट जो हाइपर लिंक होंगे वो सिर्फ आपको अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर यूज करना है, और जैसे ही कोई ऑर्डर प्लेस करेगा तो आपको उसका कमीशन मिलेगा। सो दिस इज द एफिलिएट मॉडल। देन वी विल टॉक अबाउट सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग। दिस इज इस टाइप की एड्स जो अभी मेरे स्क्रीन के ऊपर आप लोग देख रहे हो, वैसी एड्स आप लोगों ने देखी होगी फेसबुक के ऊपर। तो इस तरीके की आप एड अगर चला सको तो इसको आप अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हो। मेरे पास यूके के और यहाँ के लोकल भी कई सारे क्लाइंट्स हैं जो लोग एड चलाते हैं, और इस तरीके से एड चला के आप टारगेटेड ऑडियंस को वो एड्स दिखा सकते हो। सभी को एड्स नहीं दिखाने हैं, ये उन्हीं लोगों को एड्स दिखाना है जो एक्चुअल में आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है, ठीक है। इट्स अ वेरी इजी टू क्रिएट अ कैंपेन हियर ऑन फेसबुक। ऑल यू नीड इज अ वन ब्रांड पेज, जैसे कि मेरा डिजिटल पंडित का भी ब्रांड पेज है, उसी तरीके से यूनिवर्सिटी का भी ब्रांड पेज होगा, तो वहां पर अपडेट्स आप डालते होंगे, राइट। तो उसी तरीके से उस ब्रांड पेज को यूज करके आप इस तरीके से एड्स दिखा सकते हो, और वो एड्स उन्हीं पर्टिकुलर ऑडियंस को दिखेगा जिसको आप दिखाना चाहते हो, जिससे आपको एक्चुअल में बिजनेस मिलने वाला है। उसके बाद है कंटेंट मार्केटिंग। कंटेंट मार्केटिंग के लिए बेस्ट एग्जांपल है मेरा ब्लॉग जो मैं अभी मैनेज कर रहा हूँ। उसको आप एक टाइम पीरियड के बाद अच्छा सा ग्रो हो जाने के बाद यू कैन मेक अ गुड मनी, क्योंकि यहाँ पर आपको शुरू में कुछ ब्लॉग्स लिखने हैं, फिर लोग आपको कांटेक्ट करेंगे ब्लॉग्स देने के लिए, क्योंकि उन लोगों को भी एडवर्टाइजमेंट करनी है आपके प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। तो यहाँ पे जिस तरीके की एड्स आप देख रहे हो मेरे प्लेटफॉर्म के ऊपर, अगर यहाँ से लोग क्लिक करते हैं देन आई विल गेट पेड फ्रॉम गूगल। तो दिस एड्स यू आर सीइंग इज रन बाय गूगल। यहाँ पे आई एम माई वेबसाइट इज इन गूगल नेटवर्क साइट, तो मैंने गूगल में एडसेंस के थ्रू इसको अप्रोच किया हुआ है, एंड इसके लिए मुझे इम्प्रेशन के ऊपर भी पैसे मिलेंगे। यहाँ पे मैं परचेज की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर कोई एड्स देखता भी है तो उसके भी मेरे को पैसे मिलेंगे, और कितने लोगों ने देखा वो भी मैं चेक कर सकता हूँ। उसके लिए मुझे एडसेंस के पैनल को यूज करना पड़ेगा। तो मेरे पास यहाँ पे ये कंडीशन है कि यहाँ पे मुझे वेट नहीं करना पड़ेगा टू अर्न मनी फ्रॉम गूगल, और जो अमेजोन का जो लिंक है, जो अमेजोन जो है वो उस तरीके से काम करता है, यू विल गेट ओनली पेड व्हेन समवन ओनली प्लेस द ऑर्डर। वहां पे आपको व्यूज के ऊपर पैसे नहीं मिलेंगे। यू हैव टू सेल द प्रोडक्ट्स गिवन बाय अमेजोन, एंड वो भी आपको चूज करनी है कौन सी प्रोडक्ट्स आप बेच सकते हैं बेस्ड ऑन योर ब्लॉग एंड वीडियो नीश, ठीक है। और उसका भी एक साइकिल रहता है कि इन 180 डेज आपको डिसेंटली एटलीस्ट 12 से 13 प्रोडक्ट तो मिनिमम सेल करने ही पड़ेगी, तभी जाके आपका वो अकाउंट एक्टिव रहेगा। इफ यू आर नॉट जनरेटिंग ऑर्डर्स, अगर वीक एक पूरे मंथ में आप 3 से 4 प्रोडक्ट सेल नहीं करोगे तो इट विल नॉट बी एक्टिव अकाउंट, वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। सो यूजिंग कंटेंट मार्केटिंग यू कैन मेक अ वंडर्स, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट आपको अपने हिसाब से टॉपिक पिक करना है। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट
इस चीज को मेंटेन कर रहे हैं और दिस इज वन ऑफ माय स्टूडेंट्स ब्लॉग इफ इट इज वर्किंग देन आई वुड लाइक टू शो यू दिस इज वन स्टूडेंट ब्लॉग एंड शी इज मेंटेनिंग दिस ब्लॉग एंड पोस्टिंग वेरियस थिंग बेस्ड ऑन हर इंटरेस्ट एंड उसने कैटेगरीज रखी है और ये सभी चीजें उसने पोस्ट करी है तो इससे क्या होता है कि एक टाइम के बाद आप अप्रोच कर सकते हो गूगल एडसेंस में व्हेन यू हैव सर्टेन टाइप ऑफ विजिटर्स और वो एनालिटिक्स के थ्रू गूगल को पता चलता है कि इज योर वेबसाइट एलिजिबल फॉर दैट और नॉट ठीक है सो दिस इज समथिंग कंटेंट मार्केटिंग दैट यू कैन यूज एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट मोबाइल ऐप मार्केटिंग एज यू आर सीइंग आपकी यूनिवर्सिटीज के भी एप्स होंगी या फिर कई एप्स होती है स्कूल की भी अभी तो लोग एप्लीकेशन के ऊपर होमवर्क दे रहे हैं बिकॉज आफ्टर अगर मैं 10 साल पहले की बात करूँ तो इतना नहीं चल रहा था एप्लीकेशन का अभी तो बहुत सारी एप्लीकेशन आ रही है एंड पीपल वॉन्ट दैट कि आप उस एप्लीकेशन को यूज करो और अपने मोबाइल में रखो तो उसके लिए भी गूगल एक कैंपेन्स बताता है आपको यहाँ से आप एप्लीकेशन के लिए भी आप प्रमोशन कर सकते हैं और अपनी ऐप के लिए डाउनलोड बढ़ा सकते हो तो दिस इज द ब्यूटी ऑफ गूगल यहाँ पे आपको बहुत सारी वेरियस टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्टिव्स मिल रहे हैं आपको सेल्स चाहिए लीड्स चाहिए वेबसाइट ट्रैफिक चाहिए लोकल स्टोर विजिट लाना है ऐप प्रमोशन करना है तो जो भी आपको मोटिव है यहाँ पे कर सकते हो यहाँ पे ऐप सेट करके यहाँ पे कंटिन्यू करूंगा तो यहाँ पे मुझे पूछेगा कि आपका एंड्रॉइड ऐप है या iOS है तो दोनों को यहाँ पे आपको सिर्फ उसका लिंक डालना है और उसके बाद आप उस ऑडियंस को भी टारगेट कर सकते हो जिन लोगों को आपको एक्चुअल में ऐड दिखाना है आप चाहते हो कि उन लोगों का यूजर्स आपकी ऐप डाउनलोड करें ठीक है तो इस तरीके से आप ऐप इंस्टॉलेशन में भी कर सकते हो नाउ वन मोर थिंग दैट ये चीज के लिए हम क्लाइंट्स को कैसे अप्रोच कर सकते हैं अगर आप ये सब चीजें सीख लेते हो तो वन वे इज टू डू द जॉब इन दिस फील्ड एंड मेक अ मनी सेकंड वे इज टू फाइंड क्लाइंट्स को आप किस तरीके से ढूंढ सकते हो ठीक है तो एक प्लेटफॉर्म है फेसबुक एंड दूसरा है लिंक्डइन यहाँ पे बहुत सारी लिंक्डइन इज अ फार बेटर फॉर फाइंडिंग अप कॉर्पोरेट क्लाइंट्स यहाँ पे आप पेड अकाउंट प्रीमियम अकाउंट भी यूज कर सकते हो और इसको यूज करके आप ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे फेसबुक के ऊपर भी बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं उन लोगों को आप अगर ज्वाइन कर लेते हो तो यू कैन सी दिस ग्रुप्स आई एम ऑलरेडी इन सम ऑफ द ग्रुप्स यहाँ पे बहुत सारे SEO प्रोजेक्ट पे बहुत सारी होटल्स यूएस हॉट ग्रुप तो अगर ये चीज हो रही है तो मतलब अगर आप पता है तो फाइंडिंग अ वर्क इज नॉट एन इश्यू द थिंग इज कितना आपको कितना आता है कितना आप इसको सीख लो आगे लेके जाएगी because there are lot of people wants a people who has knowledge of digital marketing so yahan pe main sirf scroll karta ja dekhoge koi content hai it's 25 backlinks app need 100 INR theek hai yahan pe bahut aise groups mere paas am I audible Yes, Rahul sir, your audio is in between somewhat break. Okay. So just revise that previous 2-3. Okay. So, यहाँ पे मैं बात कर रहा था कि how you can digital marketing in Jabalpur. You can see this is the post that people are making here. तो बहुत सारे लोगों को एक्चुअल में रिक्वायरमेंट होती है SEO एक्सपर्ट्स की ठीक है तो यहाँ पे इन टाइप्स के ग्रुप्स को आप ज्वाइन करके यू कैन मेक अ बिग कनेक्शंस यहाँ पे आप देख सकते हो अराउंड 53K मेंबर्स आर देयर तो यहाँ पे अगर अब मैं एक पोस्ट कर देता हूँ कि मुझे एक्सपर्ट की ज़रूरत है तो मेरे पास बहुत सारे मेल्स डायरेक्ट कॉल्स आना स्टार्ट हो जाएंगे और यहाँ पे बहुत सारे लोग फ्रीक्वेंटली डेली एक्टिव्स है तो यहाँ पे इट्स डिपेंड अपॉन माय रिक्वायरमेंट कि किस तरीके से ओके दैट्स गुड नितिन प्रजापति
हैविंग अ नॉलेज गूगल एड्स फेसबुक का एड्स आपको पता है तो वो अच्छी बात है नितिन, यू कैन ट्राई इट इन नेक्स्ट लेवल, इसको आप और इम्प्रूव कर सकते हो. और आई वुड रेकमेंड कि आप इसको पूरी तरीके से सीखे, नॉट ओनली फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर स्टॉप हो जाए, इसको आप पूरा यूटिलाइज करिए तो उसका वैल्यू ज़्यादा आएगा आपकी नॉलेज का. क्योंकि पीपल अभी ऐसे लोगों को हायर कर रहे हैं कंपनीज फॉर द स्टूडेंट्स हु हैव द कंप्लीट नॉलेज ऑफ डिजिटल मार्केटिंग. अगर मेरे पास सिर्फ इस एनुअल ईमेल मार्केटिंग का नॉलेज है या फिर आई एम ओनली हैविंग अ नॉलेज ऑफ एसईओ और मुझे सिर्फ गूगल एड्स आता है तो वो आपको इतना हेल्पफुल नहीं रहेगा. व्हाई? बिकॉज पीपल वांट एक्सपर्ट इन कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग और तभी जाके आपको एक हायर सैलरी पैकेज मिलेगा. यू हैव टू लर्न कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग. ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे ग्रुप्स मैंने ऑलरेडी यूज कर रहा हूँ और आपको ये सब चीज़ें इसलिए दिखा रहा हूँ बिकॉज यू विल बी एबल टू यू नो एक्सप्लोर दिस थिंग्स. नाउ आई विल टॉक अबाउट लिंक्डइन. यहाँ पर भी यू कैन सी हु व्यूड योर प्रोफाइल. 114 पीपल इज व्यूइंग माई प्रोफाइल इन लास्ट 90 डेज. यहाँ पे आई हैव अराउंड 5000 फॉलोअर्स हियर इन लिंक्डइन और यहाँ पे मेरा बहुत अच्छा नेटवर्क है जो मैंने काफ़ी टाइम से 2009 से मैं इसको यूज कर रहा हूँ. तो यू कैन सी आई एम इन नंबर ऑफ ग्रुप्स हियर, बहुत सारे ग्रुप्स में मैं हूँ, सी ऑल कर रहा हूँ. तो मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये ग्रुप्स मैं यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं ग्रुप्स क्रिएट भी कर सकता हूँ और यहाँ पे कई ग्रुप्स के अंदर मैं हूँ और यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट्स एक्चुअली यहाँ से यूज़ कर रहा हूँ. आई कैन गेट द प्रोजेक्ट्स फ्रॉम हियर और यू कैन सी सर्टेन होटल्स एंड रिसोर्ट इन्वेस्टर और एसईओ होटल्स वाले ग्रुप्स के अंदर मैं हूँ बिकॉज आई गेट होटल्स प्रोजेक्ट फ्रॉम हियर. तो दिस इज समथिंग आई एम शेयरिंग यू सीक्रेट गाइज फ्रॉम वेयर आई एम गेटिंग प्रोजेक्ट्स. ठीक है, so why I am sharing you because I want you to be connected in this field because it will surely help you to build your career in a different level or it isko seekhna bhi itna mushkil bhi nahi hai. So I would strongly recommend for the students who really wants to grow their career in this field, for them it's a really good opportunity. For in the last 10 minutes I will cover the overall journey of a one user. जो ऑनलाइन यूजर है जो सर्च कर रहा है प्रोडक्ट और सर्विसेज को, तो उसका ओवरऑल जर्नी क्या होता है. तो पहले वो जो होता है वो अवेयरनेस स्टेज में होता है, उसको सिर्फ चीज़ें अभी आपकी प्रोडक्ट्स को वो ऑब्जर्व कर रहा है, वो एकदम से ऑर्डर नहीं करने वाला है. राइट, तो उस केस में आपको अपना मार्केटिंग किस तरीके से करना चाहिए, कौन सी चीज़ों को हाई प्रायोरिटी पे रखना है, कंटेंट, एसईओ, एसएमएम, एसईएम, एफिलिएट, इन सबको हाई प्रायोरिटी में रखना है. मीडियम प्रायोरिटी में आएगा ईमेल और मोबाइल और उसके बाद डिस्प्ले एड्स. ठीक है, तो वंस यू एक अवेयरनेस स्टेज के बारे में आपको ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी है, एसईएम का, एसईओ, यू मस्ट क्रिएट अ हाई क्वालिटी कंटेंट दैट पीपल आर सर्चिंग फॉर द प्लेसिंग ऑर्डर ऑन इंटरनेट. तो उस हिसाब से आपको मार्केटिंग करना है. वंस द अवेयरनेस स्टेज इज कम्प्लीटेड, उसके बाद वो कंसिडरेशन स्टेज पे आता है. यूजर आपको जान रहा है, आपकी प्रोडक्ट्स को देख रहा है, समझ रहा है, पर आपकी कंसिस्टेंसी को वो ऑब्जर्व कर रहा है एंड दिस इज द यूजर जर्नी. तो हर एक जर्नी को आपको इस तरीके से ऑब्जर्व करके अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनानी होती है. कंसीडर स्टेज में यूजर इज अवेयर अबाउट योर प्रोडक्ट एंड उसको कुछ आंसर्स चाहिए कि व्हाई योर प्रोडक्ट इज डिफरेंट फ्रॉम अदर्स एंड व्हाट इज द कस्टमर एंगेजमेंट रेशियो ऑनलाइन. तो यहाँ पे ऑनलाइन आपके लोग रिव्यूज डालते हैं आपकी वेबसाइट के ऊपर या फिर गूगल प्रोफाइल के ऊपर लोग रिव्यूज डालते हैं, तो पीपल आर रीडिंग दोज रिव्यूज. तो रिव्यूज के ऊपर पूरा यहाँ पे एड चलता है. कई सारे जो अमेजोन सेलर्स हैं वो एक्चुअल में पेइंग फॉर रिव्यूज, रिव्यूज के लिए भी लोग पैसे डालने को अतराते नहीं है. सो इसीलिए यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके पास पॉजिटिव रिव्यूज हो, आपकी प्रोडक्ट्स की वैल्यू क्या है, व्हाट मेक्स योर प्रोडक्ट्स डिफरेंट फ्रॉम योर कॉम्पिटिटर्स, उसको हाईलाइट करना है. तब जाके आपका एक प्रोडक्ट का स्टैंड बनेगा आपके कॉम्पिटिटर्स के अमाउंट. ठीक है, उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि कंसिडरेशन स्टेज में मैं कौन सी चीज़ों को ज़्यादा फोकस करूंगा, जैसे कि ईमेल मार्केटिंग, मोबाइल, डिस्प्ले एड्स एंड सेकंड प्रायोरिटी में मेरे पास एसईओ, एसईएम, कंटेंट एंड एसएमएम रहेगा. ठीक है, उसके बाद परचेज स्टेज, जब यूजर डिसाइड कर लेता है कि मैं इस प्रोडक्ट को परचेज करूंगा, जैसे कि एक यूजर सर्च कर रहा है मोबाइल फोन को, आईफोन को सर्च कर रहा है, वो इमीडिएटली नहीं प्लेस करने वाला है ऑर्डर,
क्योंकि वो चेक करेगा चार साइट के ऊपर जाके प्राइस कौन सा कंपेरेटिव है, प्रोडक्ट कहाँ से मुझे मिल रहा है. प्राइस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर व्हेन इट कम्स टू सेल द ऑनलाइन, बिकॉज यूजर एक 100 रुपए के लिए भी दूसरी साइट्स में मूव होने के लिए नहीं हिचके जाएगा. बिकॉज अल्टीमेटली अगर मेरे पास वही सेम प्रोडक्ट 100 रुपए में भी कम में आ रहे हैं, तो वाई शुड आई पे 100 रुपीज मोर. तो यहाँ पे अमेजोन हो या फ्लिपकार्ट हो, कट थ्रोट कॉम्पिटिशन तो है ही ई कॉमर्स के अंदर. तो आपको अपनी प्रोडक्ट्स का प्राइस प्रॉपर रखना पड़ेगा. परचेज स्टेज तक पहुँचने के लिए आपके पास एक अच्छा सा यूजर बेस्ड ऑडियंस होना चाहिए, जो डेली आपकी यू नो यू मस्ट हैव एटलीस्ट 200 to 300 डेली विजिटर्स, तब जाके आपके पास कुछ डिसेंट ऑर्डर आना स्टार्ट होंगे. जब परचेज स्टेज में आ जाता है यूजर्स, तो वो आपकी वेबसाइट के लिए ऑलरेडी फैमिलियर है और उसके पास कुछ क्वेश्चंस के आंसर होने चाहिए. हाउ आर माय प्राइस कंपेयर्ड टू कॉम्पिटिटर्स, इज माय ब्रांड मोर क्रेडिबल देन अदर्स. तो यहाँ पे आपको उसका जवाब अगर उसको मिलेगा, तभी आपका पास ऑर्डर आएगा. और ये एंड यहाँ पे ये एक चीज ऐसी नहीं है, आप उसको बोल के नहीं बताने वाले हो कि माय ब्रांड इज आई एम हैविंग दिस थिंग एंड दैट थिंग. आपको यही चीजें विजिबल दिखानी है ऑनलाइन आपकी वेबसाइट के थ्रू. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैविंग अ गुड वेबसाइट फॉर प्रोडक्ट बेस्ड और अ सर्विस बेस्ड. तो आपका हाफ कन्वर्जेशन वहीं पर हो जाएगा कि उसकी वेबसाइट कितनी पावरफुल है, आपने अपनी प्रोडक्ट्स को कितने अच्छे से डिस्प्ले किया हुआ है. सो डिस्प्ले मैटर वेदर इट इज ऑफलाइन और ऑनलाइन. सो यू मस्ट हैव अ वेबसाइट दैट हैव दिस वैल्यूज ऑन टू शो द कस्टमर. ठीक है, उसके बाद परचेज स्टेज में आता है और पोस्ट परचेज स्टेज में. पोस्ट परचेज का मतलब है बियॉन्ड फर्स्ट सेल. जब मेरे पास एक यूजर आ चुका है, उसने लैपटॉप खरीद लिया है, तो मैं उसको लैपटॉप के पास एक और एक्सेसरीज दिखाऊंगा, जैसे कि वायरलेस माउस, वायरलेस कीबोर्ड. अलग से उसको मैं स्क्रीन गार्ड भी दिखाऊंगा और ये सभी चीजें वो जो प्रोडक्ट प्लेस करेगा. और उसका एक अच्छा एग्जाम्पल गोडैडी के ऊपर है. जैसे ही मैं एक डोमेन बाय करता हूँ, तो गोडैडी मुझे 4 साल का अगर मैं पैसा दे रहा हूँ साथ में होस्टिंग का, तो वो मुझे डिस्काउंट दे देगा 6 महीने का. ठीक है, अगर मैं किसी वेबसाइट के ऊपर से बैग्स खरीद रहा हूँ, तो उसके भी एक्सेसरीज रिलेटेड मुझे प्रोडक्ट्स दिखाएगा. उसी तरीके से अगर मैं रिस्ट वॉच ले रहा हूँ ऑनलाइन, तो उसके साथ मुझे दूसरे भी प्रोडक्ट्स दिखाने की कोशिश करेगा अपीयरल के, जैसे कि सनग्लासेस, कुछ और प्रोडक्ट्स भी हो सकते हैं. ठीक है, तो ये पोस्ट परचेज स्टेज है, जहाँ पर मैं यूजर से परचेज करने के बाद उसको और प्रोडक्ट्स भी बेचना चाहता हूँ. व्हाट एडिशनल प्रोडक्ट कुड द कस्टमर बाय, हाउ टू इम्प्रूव द कस्टमर बाइंग एक्सपीरियंस. तो यहाँ पे मुझे डिस्काउंट देना है उसको. यहाँ पे मुझे ये भी ध्यान रखना है कि कस्टमर जो है उसको डिस्काउंट के बाद में और प्रोडक्ट भी उसको कैसे बेच सकता हूँ और उसको कनेक्टेड कैसे रह सकता हूँ. जब कनेक्शन की बात आती है, तो आज से कई सालों पहले से ही डोमिनोज और लापिनोज पिज़्ज़ा जैसी कंपनीज ऑलरेडी इसके ऊपर काम रही कर रही है. बिकॉज व्हेन यू आर ईटिंग, व्हेन यू आर गोइंग टू द स्टोर एंड ऑर्डर पिज़्ज़ा, वो पहले आपके पास मोबाइल नंबर मांग लेते हैं. व्हाई, बिकॉज दे वांट टू गिव यू सम ऑफर ऑन मंडे और ट्यूजडे, बिकॉज दे नो दैट सैटरडे संडे तो लोग आने ही वाले हैं, तो मंडे और ट्यूजडे कैसे बिकेगा. ठीक है, तो उसके लिए आपको वो ऑफर्स दे रहे हैं 50% ऑफ और इन बाय वन गेट वन फ्री. उस तरीके से वो आपको यू नो इट्स बियॉन्ड फर्स्ट सेल, इट्स एग्जांपल ऑफ बियॉन्ड फर्स्ट सेल. सो उस तरीके से आप इसको आगे बढ़ सकते हैं. तो इट्स अ कंप्लीट पैकेज ऑफ डिजिटल मार्केटिंग. जो मैंने आपको चीज़ें बताई वो एक पोस्ट परचेज से लेके एक अवेयरनेस स्टेज से लेके कंप्लीट पोस्ट परचेज स्टेज तक की जर्नी है. और मैंने मॉड्यूल्स बताए हैं. यूजिंग दोज मॉड्यूल यू कैन यूज योर ओन आइडियाज, योर ओन इनोवेशंस, और आप इसको यूज कर सकते हैं एज अ टूल फॉर डिजिटल मार्केटिंग फॉर योर प्रोडक्ट और सर्विसेज. सो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस है आपको इस फील्ड में ग्रो करने के लिए. एक जॉब हो गया, अगर आप फॉरेन भी जाते हो तो वहाँ पर आपको व्हाइट कॉलर जॉब चाहिए, राइट? आपको वो लेबर जॉब नहीं करनी पड़ेगी. बहुत सारे स्टूडेंट्स जो आज से पहले गए, वो लोगों को स्टोर में जॉब करनी पड़ती है, राइट? यहाँ पे अगर इसको सीख लिया तो वो चीज़ नहीं करनी पड़ेगी. तीसरी चीज़ है, आप एज अ फ्रीलांसिंग काम कर सकते हो. कोई भी जॉब नहीं करना है तो इसको आप सीख लो, आप घर से भी काम कर सकते हो. ठीक है, तो दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ लर्निंग दिस डिजिटल मार्केटिंग कोर्स.
ठीक है, सो दिस इज इट फ्रॉम माय साइड. इफ एनीवन्स वांट्स टू लर्न दिस कोर्स कैन कांटेक्ट भावेश सर. सो दिस इज एट इट फ्रॉम माय साइड. एनीथिंग एल्स यू वुड लाइक टू आस्क स्टूडेंट? किसी को कुछ क्वेश्चंस है तो मुझे पूछ सकते हैं. यस स्टूडेंट, यू कैन आस्क एनीथिंग रिगार्डिंग एनी ऑफ द प्लेटफॉर्म विच इज शेयर्ड बाय द राहुल सर. If you have any doubt or still if you could not understand any other platform, you may also ask, because now this platform is for the question answer session. किसी को कुछ पूछना है तो आप इसके अंदर चैट विंडो में भी पूछ सकते हो. स्टूडेंट्स, राहुल सर इज स्टिल विथ अस, सो बिकॉज दिस इज अ वेरी वाइड फील्ड, यू ऑल आर एवरी डे इन टच विद द डिजिटल मार्केटिंग, बट स्टिल यू आर नॉट अवेयर अबाउट हाउ दिस थिंग्स आर एक्चुअली गोइंग बिहाइंड दिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म. So within this 1 hour, Rahul sir is sharing very, very valuable information to all of us. Okay, so actually, in this 1 hour session, it is difficult to go into the deep of one topic. Yes, yes, so yes. I try to touch every points and जितने भी platforms हैं उसको मैंने briefly explain करने की कोशिश करी है. Yeah, actually, sir, this entire mass is of Institute of Computer and Technology. So computer technology, ICT. So they are highly connected with all these things, and some of them maybe will be making their future in this field. Yes, sure. It's very much useful and directly connected to all of them. Yes, correct. It was very nicely delivered. So it's a great thing for them. Maybe few of the students are working in small platform. A few of them are working in the blogs. There is no question. So for this sweet memory, we may take few of the photograph. Okay, so yeah. I request to all the students, please on their video, okay, for few seconds so that we may take the photograph. Okay, so the student, please on your video for few seconds. अपना वीडियो का जो बटन है उसको ऑन करो. लेट मी टेक द फोटोग्राफ. रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स, प्लीज ऑन देयर वीडियो. Student, please on Hardik, Hem, Sahil, Mannav, Vishesh, please on your video so that we can take the photograph. Kushi, Vedan, just on your video for few second. Okay, I think Amrut sir is taken the video. So very thankful to Rahul sir. Now you can off your video, and I just give you the word of thanks that Rahul sir is sharing very valuable information regarding digital information or digital marketing. Maybe if the students are interested, they will contact you for the better knowledge. Okay, and thank you very much for sharing your valuable time for us. Okay, and give some highlights or in some practical session regarding the digital marketing.
Sure. In the future, if you required a practical session on particular topic, we can also make Yes. that, and we can have a deep discussion about one topic. Yeah, it's a very we may say it's a 3 day or 1 week or Correct. for long span, you can give some detailed insight of each and everything. Yes. That is true. We can take the advantage of and we can give a detailed insight of all the digital marketing to our students. That is actually for specific student, we can arrange such type of session. Those who are really interested and they want to make their career in the field of this digital marketing. Okay, so we may also invite in future for the details of each and every platform that you are sharing with us. Okay, so anything is missing, Samir sir? Feedback links is already shared to the student. Feedback link is shared. So all of you please fill this feedback. Student, just fill the feedback. Okay, and still, if you have any doubt or anything, you may also ask because Rahul sir is still with us. He has shared my website also. Just for the people who are interested to learn full course, can also directly connect with me using this. Yes, yes. All the details regarding the Rahul sir and digital marketing that you may found from the link which is shared by the Rahul sir. Okay, so thank you very much, Rahul sir, for sparing your time. Okay, we will definitely meet very soon. Yeah, sure. Okay, thank so you, sir. Thank you, Vijay sir, Bhavesh sir. Thank you very much, sir. Yeah. Okay. Thank you, sir. Thank you. Okay, bye.